ये जो लब डब साउंड आप सुन पा रहे हैं, ये सिर्फ एक साउंड नहीं, ये एक नई ज़िंदगी की शुरुआत की पहली आवाज़ है। ये फीटल हार्ट बीट्स है। यूजुअली फीटल हार्ट बीट्स 10 to 12 वीक्स तक आ जाते हैं और ये जो मशीन है, ये एक फीटल डॉपलर मशीन है जिससे हम बेबी के हार्ट बीट्स को सुन रेगुलर एंटीनेटल चेकअप्स इसीलिए बहुत इम्पॉर्टेंट है क्योंकि इससे हमें बेबी के ग्रोथ और वेलबींग का पता चलता है।